आप सबके साथ की वजह से, आप सबके अप्रिसिएशन की वजह से और हमारे इस परिवार के साथ जुड़ने के लिए, जो इस इनविंसिबल परिवार को आज आपने 1 मिलियन फॉलोअर्स पे पहुंचाया है, तो वांट टू शेयर विद यू ऑल अनबॉक्सिंग ऑफ दिस गोल्डन बटन। ये मेरे पास अभी आया, आई थिंक इट्स बीन अ वीक, बट आई वांटेड टू शेयर विद यू ऑल। तो आप सबके साथ अनबॉक्स कर रही हूँ। ये जर्नी जो शुरू हुई 2018 में, वजह ये थी शेयर विद अ लॉजिकल अप्रोच। किसी भी चीज़ को, किसी भी समाधान को, रेमेडी को क्यों करना चाहिए, किसी भी स्टोन को क्यों पहनना चाहिए, या आपके अपने अंकों में या कुंडली में देयर इज दिस अलाइनमेंट। आप अगर उसको पढ़ना सीखते हैं तो उसमें आपको जैसे पजल पीसेस होते हैं ना, कनेक्शंस, छोटी छोटी चीज़ें जुड़ती हुई दिखती हैं। जब ये दिखने लगा तब शुरू हुआ था ये चैनल, और आप सबको ये कंटेंट पसंद आया और आप सबके इस सपोर्ट की वजह से ही आज ये परिवार यहाँ पे पहुँचा है। तो ये खुशी आप सबके साथ शेयर करते समय शायद इट्स अ जर्नी। आप सबकी इस साथ के लिए, आप सबके सपोर्ट के लिए शब्द बहुत कम होंगे। थैंक यू इज अ स्मॉल वर्ड। लेकिन इस पूरी जर्नी में मेरा अपना परिवार, मेरे अपने बच्चे और आप सबके आशीर्वाद, यूँ कहूँगी कि प्रारब्ध और गुरु की कृपा की वजह से ही यहाँ पहुँचे हैं। आगे भी अपना इसी तरह सपोर्ट देते रहें। अब चलिए आप ही के सामने इस गोल्डन बटन को, बहुत हैवी है तो अनबॉक्स कर रही हूँ। राइट, इट इज़ रियली हैवी। ऑलराइट, इस बॉक्स में दिस इज द टॉप एंड congratulations on this milestone and the appreciation and support from the YouTube. Here is this letter, and I would say it's to all of you who believed in this channel, who believed in the intention of this whole knowledge that is being shared here. So it says, if you took one step for each subscriber you have, do you know how far that would get you? For starters, over 13 times around the perimeter of Beijing, or 14 times around Paris, or 15 times around New York. Thank you. And now, here is this golden button, and I would take with lot of hard work, बहुत ही मेहनत आप सबके साथ हर पल की। और I'll be honest, there were times I would say बहुत मेहनत है और नहीं होगा मेरे से। That time my husband, my parents, my kids, और आप सबके comments देख के लगता था चलो करते हैं, let's keep going on, and thanks to all of you. Here is this golden button. Thank you to all of you. और आप देख सकते हैं यहाँ जो रिकॉर्डिंग भी हो रही है। Thank you. This play button is to all of you for your faith and support and trust in this channel. Keep supporting us. I really take it with lot of gratitude, this support and trust in me. भरोसा और विश्वास रिश्ते की नींव होती है, और आप सबका ये भरोसा और विश्वास, आई कैन प्रॉमिस यू, जिस नीयत के साथ ये चैनल शुरू हुआ था और हर बार का एपिसोड जाता है कि आप सब एक ज़रिया हैं और मैं भी एक ज़रिया हूँ, कि जिस दिल तक ये बात पहुँचनी है ईश्वर उस दिल तक पहुँचाए, और नीयत यही शुरू से रही है कि असर कर जाए बात। And thank you so much once again for being part of this Invincible family.